सो हेलो गाइज, आज ही हमको रिसीव हुआ है हमारा ये पैकेज जो कि अमेजोन से है। इसमें हमारे गोप्रो के लिए स्क्रीन गार्ड और लेंस गार्ड। एक हाथ से खोलना तो मुश्किल हो रहा है, दोनों हाथ से खोलते हैं। सो इसमें मिला हमें ये वाइप्स, ये क्लॉथ, ये एक स्क्रीन प्रोटेक्टर, उसके बाद ये छोटू वाला, उसके बाद ये लेंस वाला। इसको अच्छे से हम क्लीन कर लेते हैं। ये निकालना है बिफोर वाले को निकालेंगे आराम से। इसको अच्छे से अलाइन करेंगे। कुछ लोग जो है ठीक से नहीं लगाते और ब्लेम करते कि ये प्रॉपर नहीं है। तो देखिए मैंने ऊपर वाला निकाल दिया। याद रखें कहीं भी धूल ना हो तो अप्लाई करेंगे इस तरीके से यहाँ पे। ये देखिए ये हो चुका प्रॉपर्ली फिट। इसके ये ऊपर वाला निकाल लेंगे। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हो हमारा चैनल की टेक ज्ञान।